BSc Home Science Applied Physics Unit 1st Lecture 9th by Twinkle। हेलो स्टूडेंट, आज का टॉपिक है वॉशिंग मशीन। प्रयत्नशील मानव ने वस्त्रों की सफाई के लिए कई प्रकार के क्षार और वसा को मिलाकर, ये केमिकल्स होते हैं, को मिलाकर साबुन का निर्माण किया। साबुन मैल को अपनी आप में घोल लेता है तथा कपड़ों की सुंदरता और उपयोगिता बढ़ा देता है, परंतु इसे हाथ से वस्त्रों पर रगड़ना पड़ता है, जिसमें शारीरिक परिश्रम तथा समय लगता है। मानव श्रम को कम करने के लिए कम समय में अधिक वस्त्र धोने के लिए बिजली की मशीनों का आविष्कार हुआ। ऐसी मशीनों में गंदे वस्त्र एक साथ धोए जा सकते हैं। अलग अलग वस्त्रों पर साबुन लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। वस्त्रों को रगड़ने तथा पटकने से भी उनकी आयु कम हो जाती है। तो वॉशिंग मशीन में सभी प्रकार के वस्त्रों को आसानी से धोया जा सकता है, जैसे सूती, लिनन, रेशम, ऊन के तथा रियोन के आदि। मशीन का प्रयोग कर बाहर काम करने वाली महिला अपने अमूल्य समय की बचत कर सकती है। किसी भी कपड़े धोने की मशीन का उद्देश्य साबुन तथा अपमार्जक, ये एक साबुन की तरह ही होता है, इसमें अंदर मैल का पानी होता है, से मिले हुए जल को बलपूर्वक कपड़ों में से खींचना होता है, जिससे उसका मैल साबुन व अपमार्जक क्रिया से जल में धूल घुल जाए और कपड़ा स्वच्छ हो जाए। कपड़े और जल के बीच में कई प्रकार की गतियां होती हैं और इसके अनुसार कपड़े धोने की मशीन कई प्रकार की होती हैं। कपड़े धोने के बाद जल को निचोड़ने की भी कई विधियां होती हैं। किसी में निष्पीड़ित होती हैं, कोई इजी होती है, इसका मतलब होता है इजी, और किसी में विशेष परिचक्र होता है और किसी में विशेष परिचक्र टोकरी होती है, ठीक है, जिसके अंदर हम कपड़े घुमा सकते हैं, जिसमें कपड़ों को तेज गति से घुमाया जाता है। और किसी में कपड़े घुलने वाला टब में ही तेज घूर्णन गति प्राप्त की जाती है। मशीन विद्युत धारा द्वारा संचालित होती है। इसमें ताप नियंत्रक लगा होते हैं जो पानी के ताप को नियंत्रित करता है और विभिन्न प्रकार के वस्त्रों के लिए विभिन्न ताप तथा समय की आवश्यकता होती है। तो वॉशिंग मशीन के दो हिस्से होते हैं। पहले हिस्से में हम क्या करते हैं, कपड़े को धुलते हैं टेम्परेचर और टाइम सेट करके, ठीक है, उसके अंदर टब होता है। और दूसरे हिस्से में हम क्या करते हैं, अपने कपड़े को सुखाते हैं टाइम सेट करके कि इतने टाइम में वो कपड़ा हमारा सूख जाएगा। तो हम कपड़ों के अनुसार अपने तापमान को और समय को नियंत्रित करते हैं वॉशिंग मशीन के। तो पहले आते हैं रेशम, रियोन और ऊन। तो हमें तापमान रखना है 90 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो और 2 मिनट का समय। ये जो F है ये हमारी टेम्परेचर की यूनिट होती है, ये होता है FAHRENHIET फ़ारेनहाइट, ठीक है। सूती और लिनोन के 190 डिग्री F और समय कितना होता है 3 मिनट का। विभिन्न प्रकार के भारी व गंदे वस्त्र, पर्दे, चादर, तौलिया, खोल आदि कितने टेम्परेचर पे रखना पड़ता है 200 डिग्री F पे और 5 मिनट का समय। कपड़े तथा मैल के कणों के मध्य पृष्ठ तनाव अधिक होने के कारण कपड़ों में चिपके रहते हैं। ये जो मध्य पृष्ठ तनाव है इसे बोलते हैं टेंशन। तो जो मैल है कपड़ों में एक जगह इकट्ठा हो जाता है, ठीक है, तो उसे बोलते हैं तनाव। तनाव बोलते हैं स्ट्रेस और टेंशन, ठीक है, इंग्लिश में वर्ड बोलते हैं टेंशन। जो भी क्या होता है, एक जगह स्ट्रेस होकर कपड़े वो जो हमारे मैल सारा एक जगह चिपक जाता है, स्ट्रेस कर देता है, एक जगह टेंशन क्रिएट कर देता है। तो अधिक होने के कारण कपड़े में चिपके रहते हैं। यदि पृष्ठ तनाव को कम कर दिया जाए तो कपड़े से मैल हटाया जा सकता है और कपड़ा साफ हो जाता है। तो वॉशिंग मशीन में साबुन के पानी को
अधिक गतिशीलता देकर, बहुत ज़्यादा हाई प्रेशर पर और बहुत ज़्यादा गतिशीलता मतलब बहुत ज़्यादा उसमें क्या बोलते हैं स्पीड देकर, और साबुन के पानी को श्यानता कम होने पर, जब हम पानी में क्या करते हैं अपने साबुन के घोल को मिला लेते हैं तो वो क्या करता है उसकी श्यानता को कम कर देता है। नॉर्मल पानी से अगर हम कपड़े धोएंगे तो कपड़े साफ़ नहीं होते, तो वो पानी के श्यानता को, एक श्यानता होता है पानी का, उसके कम कर देता है ताकि वो अपने मैल को अपने अंदर, साबुन का घोल सारा का मैल अपने अंदर चिपका ले। होने के कारण कपड़े के कारण मैल कपड़े से हट जाता है और मैल के कण साबुन के पानी में घुल जाता है। तो आता है हमारा वॉशिंग मशीन के कार्य करने का सिद्धांत। वॉशिंग मशीन बल के सिद्धांत पर कार्य करती है। इसमें भी विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। जो हमारे इलेक्ट्रिक एनर्जी है उसे मशीन एनर्जी में हम क्या करते हैं कन्वर्ट करते हैं। वॉशिंग मशीन के निचले हिस्से में मोटर लगे होते हैं। वॉशिंग मशीन सबने देखी है, उसके जो नीचे वाले हिस्से में, पीछे वाले हिस्से बोलते हैं या नीचे वाले हिस्से में एक मोटर लगी होती है जो कि विद्युत धारा प्रभावित होने पर चलती है। तो हम उसमें क्या करते हैं अपनी इलेक्ट्रिक एनर्जी को, और हम क्या करते हैं लाइट को, इलेक्ट्रिसिटी को हम उसमें भेजते हैं। मोटर के चलने से मशीन का मध्य भाग में लगे हुए ब्लेड भी घूमने लगते हैं। जब हम उसमें क्या करते हैं इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे वो मोटर घूमेगा, और मोटर से क्या जुड़े होते हैं हमारे ब्लेड्स। ब्लेड्स भी क्या करेंगे नीचे की तरफ लगे होते हैं मशीन में, वो भी घूमने लगते हैं। ब्लेड्स घूमने से वस्त्रों को रगड़ होती है। वो ब्लेड घूमेंगे और वो भी जो भी हमने उसमें कपड़े डाले हुए वो भी एक दूसरे से रगड़ होते हैं, जिससे वस्त्रों की गंदगी साफ हो जाती है। वॉशिंग मशीन के कार्य साबुन मिले जल को, वॉशिंग मशीन का क्या कार्य है, जो साबुन मिले हुए जल को बलपूर्वक कपड़ों के बीच भेजना है, जिससे वो जो हमारा क्या होगा, जो भी हमारा साबुन मिला घोल है वो वस्त्रों के बीच से भेजता है ताकि वो जो हमारा मैल जगह एक जगह इकट्ठा हुआ हो वो वहाँ से निकल जाए, जिससे वस्त्रों की रगड़ से वस्त्रों का मैल जल में घुल जाए और वस्त्र साफ हो जाए। ठीक है, वस्त्रों और जल के बीच आदान प्रदान का कार्य ब्लेड्स करता है। ठीक है, तो अब ये क्या है, जल को एक जगह से दूसरी जगह तक भेजता है कपड़ों के बीच से, ताकि वो हमारा जो सरफेस टेंशन है, जो वो क्या हो, हमारा मैल एक जगह इकट्ठा हुआ है, साबुन को घोल को वहाँ से पास करेंगे और वो सारा मैल क्या हो जाए वहाँ से कपड़ों में से हमारा निकल जाए। हमारे वॉशिंग मशीन के भाग, वॉशिंग मशीन के 3 भाग होते हैं। पहला है टब या कंटेनर जिसमें पानी भरा जाता है। दूसरा है ब्लेड या एजिटेटर जिसमें गति करने से वस्त्र में रगड़ मिलती है। तीसरा है मोटर जिसके संचालित होने से ब्लेड्स घूमते हैं। अब आते हैं हमारी वॉशिंग मशीन की संरचना। इसमें 8 अंग हैं। पहला आता है बॉडी। यह बेलनाकार या आयताकार टब के आकार का होता है। ठीक है, इसकी बॉडी हमारी सिलेंड्रिकल शेप की होती है तथा जंग रहित धातु या फाइबर ग्लास का बना होता है। जैसे हमारी तार होती है ना, जो हमारी केबल्स होती हैं जो फाइबर की बनी होती है, तो हमारी वॉशिंग मशीन भी उसी से बनी होती है। मशीनों की क्षमता अनुसार इसके आकार अलग अलग होते हैं। क्षमता अनुसार मतलब जितने तरह के हमने उसमें भारी कपड़े धोने हैं तो बड़ी होगी और हल्के कपड़े धोने हैं तो हल्की छोटी होगी। तो ढांचा वॉशिंग मशीन का मुख्य भाग होता है बॉडी, क्योंकि इसी में ब्लेड्स लगे होते हैं जो वस्त्रों को धुलाई का कार्य करते हैं। इसी अंग में पानी साबुन डालकर साबुन का घोल तैयार किया जाता है। पहले हम इसे काम करने से पहले इसमें साबुन और पानी का घोल तैयार करते हैं, या फिर हम अपना वॉशिंग पाउडर भी डाल सकते हैं। इसके बाद वस्त्रों को डालकर धोया जाता है। जब ब्लेड्स घूमते हैं तो साबुन का घोल में पड़े हुए वस्त्र भी आगे पीछे दाएं बाएं तथा गोलाकार गति करते रहते हैं। वो ब्लेड जिस तरीके से घूमेंगे साबुन और पानी का और कपड़े के घोल वो ऐसे ऐसे घूमेंगे। गति से वस्त्रों में रगड़ लगती है, वो एक दूसरे से रगड़े जाते हैं जिससे वस्त्रों का मैल पानी में घुल जाता है। दूसरा अंग इसमें आता है ढक्कन। ढांचे के ऊपर जंग रहित इस्पात या फाइबर ग्लास जिसके केबल्स बनते हैं उसका ढक्कन लगा रहता है। जब वस्त्रों को धोया जाता है तो ढक्कन बंद कर दिया जाता है और कार्य होने के बाद भी ढक्कन बंद कर दिया जाता है जिससे धूल मिट्टी मशीन में ना जाए। इसके बाद आता है थर्ड अंग, इसमें निकास नली जिसे पाइप भी कहते हैं। निकास नली ढांचे के निचले हिस्से में लगी होती है। निचले या फिर पीछे वाले भी लगे होते हैं। इसकी जो लेंथ है, लंबाई है 3 या 4 फीट होती है। ये विशेष प्रकार की लचीली रबड़ की बनी होती है। इसका कार्य वॉशिंग मशीन से गंदा पानी बाहर निकालना है। वस्त्र धोते समय इसे इस ढांचे में लगे हुक में फंसा दिया जाता है।
जिससे टब का पानी बाहर ना जाए। जब गंदा पानी निकलना होता है तो इसे नीचे सीधा कर दिया जाता है और कार्य समाप्ति के बाद पुनः हुक में लगा दिया जाता है। तो जब हम कपड़े धो रहे होते हैं तो ये हुक ऊपर कर दिया जाता है, और जब कपड़े धुल जाते हैं वो जो गंदा पानी हमें बाहर निकालना होता है उस नली को सीधा करके वो गंदा पानी बाहर निकाल दिया जाता है, अदरवाइज़ उसे हुक में ऊपर की तरफ फंसा दिया जाता है। इसके बाद आता है नियंत्रक, रेगुलेटर, जिससे हम अपने उसे कंट्रोल करते हैं, समय को, टेम्परेचर को, कितने समय तक हमारे कपड़े धुलने हैं वॉशिंग मशीन के अंदर। वॉशिंग मशीन स्वचालित, सेल्फ या अस्वचालित तथा इसमें एक साथ कौन कौन से क्रिया संपन्न होती हैं उसके आधार पर एक या अधिक नियंत्रक होते हैं, रेगुलेटर्स। ठीक है, स्वचालित सबसे पहले आता है स्वचालित। स्वचालित मशीन में सभी क्रियाएं के लिए, जैसे ये ऑटोमेटिक आता है स्वचालित, पहले से ही सब सामान इसमें तय होता है, जिसे धोने का समय, पानी का लेवल, निचोड़ने का समय आदि सभी अलग अलग नियंत्रणों को द्वारा नियंत्रित कर दिया जाता है। फलस्वरूप नियंत्रणों के माध्यम से सभी क्रियाएं स्वतः अपने आप ही, क्योंकि ये पहले से ही है, संपन्न हो जाते हैं। दूसरा आता है अस्वचालित, इसे हम खुद तय करते हैं घुमा के कि कितना समय हमें तय होना चाहिए। अस्वचालित मशीनों में सभी क्रियाओं के लिए अलग अलग नियंत्रक होते हैं, जिन्हें बारी बारी से क्रिया के संपन्न हो जाने पर दूसरों के लिए पुनः नियंत्रक करना पड़ता है। तो ये हो गया हमारा स्वचालित, जो हमारा पहले से ही फिक्स आता है वॉशिंग मशीन के अंदर कि कितना पानी होना चाहिए, कितना समय होना चाहिए, कितने कपड़े को कौन से कितने समय तक हमें धुलना चाहिए, और इसे हम सेल्फ कंट्रोल करते हैं घुमा के वो रेगुलेटर के स्विच को, कि पहले वाले में धुलने का समय इतना है और सूखने का समय इतना हम खुद ही तय करते हैं अस्वचालित में। पांचवा अंग आता है इसमें ब्लेड। ब्लेड वॉशिंग मशीन के अंदर के ढांचे में लगे होते हैं। इसका संबंध नीचे मोटर से होता है। पहले मोटर हमारा चलता है, उसमें बिजली जाती है, बिजली से हमारे क्या लगे होते हैं, ब्लेड्स लगे होते हैं। मोटर के चलने पर यह गति करने लगते हैं, जैसे मोटर चलता है ब्लेड्स भी गोल गोल घूमने लगते हैं। प्रत्येक मशीन में यह ब्लेड समान आकार के नहीं होते, अलग अलग मशीन में ये ब्लेड अलग अलग आकार के होते हैं, कई प्रकार के होते हैं, जैसे बेलनाकार हो गया, निर्वत कप हो गया, प्रक्षेपक, ये सारे इनकी शेप्स हैं। ठीक है, यह ब्लेड मजबूत प्लास्टिक बैकलाइट के, प्लास्टिक कहते हैं, प्लास्टिक का नाम होता है, बैकलाइट के बने होते हैं तथा गोल प्लेट के रूप में होते हैं। गोल प्लेट के रूप में होते हैं जो जिसके ऊपर उभार होता है, गोल होता है और वो क्या होता है, उभार होता है। मोटर के संचालित होने पर जैसे ही मोटर चलता है, कभी कभी घड़ी की दिशा में घूमते हैं और कभी घड़ी की विपरीत दिशा में। तो ये ब्लेड कभी क्लॉकवाइज घूमेंगे, कभी घूमेंगे एंटी क्लॉकवाइज, जिससे कपड़ों का रगड़ मिलती है, क्योंकि वो कपड़ों को रगड़ नहीं मिलेगी, साबुन का घोल उसमें से निकलेगा नहीं और मैल नहीं निकलेगा, और रगड़ मिलती है और वह साफ हो जाते हैं। इसके बाद आता है छटांग मोटर। यह ढांचे के निचले हिस्से में बंद रहती है, ये निचले हिस्से में बंद रहती है। इसका संबंध बाहर डोरी से होता है। तो उस नीचे मोटर से क्या निकले होते हैं, वायर निकली होती है, जिसमें हम लगा के स्विच बोर्ड में लगा के अपनी इलेक्ट्रिसिटी को देते हैं, और अंदर की ओर मुख्य अंग में लगी हुई होती है। ब्लेडों से अतः मोटर से जब विद्युत प्रवाह होती है, तब पहले क्या करेगा, स्विच, इलेक्ट्रिसिटी ऑन होएगी, फिर मोटर में जाएगी, मोटर से क्या जुड़े होंगे, ब्लेड्स जुड़ेंगे, वे घूमेंगे, प्रवाह होती है तो वह चलने लगती है और ब्लेड्स भी घूमने लगते हैं। इसके बाद सातवां अंग आता है इसमें गुटके, जो गुटके नीचे वॉशिंग मशीन के नीचे लगे होते हैं, जिसके सहारे वो खड़ी होती है। गुटके ढांचे के नीचे लगे होते हैं। यह जंग रहित इस्पात या फाइबर ग्लास, ठीक है, जो इससे हमारे केबल बने होते हैं उस प्लास्टिक से के बने होते हैं। यह मुख्य अंग को सहारा देने का कार्य करते हैं। इसमें नीचे धातु के पहिए होते हैं, जिसकी सहायता से मशीन एक स्थान से दूसरे स्थान तक सुगमता पूर्वक ले जाया जा सकता है। तो ये गुटके लगे होते हैं, जिससे एक स्थान से दूसरे स्थान पर मशीन को ले जाया जा सकता है। इसके बाद आता है आठवां अंग, वस्त्र निचोड़ने का यंत्र। प्रत्येक मशीन में वस्त्र निचोड़ने का यंत्र अलग अलग प्रकार का होता है।
किसी मशीन में ऊपर रबर चढ़ी हुई 2 बेलनाकार छड़ें लगी हुई होती हैं, रोड होती हैं सिलेंड्रिकल शेप की, दाहिनी और एक हैंडल होता है। ठीक है, वस्त्र को निचोड़ने के लिए इन छड़ों के बीच में फंसा दिया जाता है। किसे? कपड़ों को फंसा दिया जाता है। जब हैंडल घुमाया जाता है तो वस्त्रों को पानी दबकर निकल जाता है। जब हैंडल घुमाएंगे उन 2 सिलेंड्रिकल शेप में क्या होगा, कपड़े फंस जाएंगे और उसमें से पानी निकल जाएगा। इसके अतिरिक्त किसी मशीन में मुख्य अंग से लगा हुआ एक दूसरा भाग होता है। दो पार्ट में मशीन होता है, पहले में कपड़े धुलते हैं, दूसरे में कपड़े सूखते हैं। तो इसमें अतिरिक्त किसी मशीन में मुख्य अंग से लगा हुआ एक दूसरा भाग होता है जिसके अंदर एक तेजी से घूमने वाला बेलनाकार टोकरी होता है जिसे ड्रम भी बोलते हैं। इसके अंदर कपड़े भरकर जब इसे नियंत्रक रेगुलेटर से माध्यम से चलाया जाता है तो तेज गति से कारण वस्त्रों का पानी निचुड़ जाता है। स्वचालित मशीन में कपड़े धुलने वाले टब में ही अंत में वस्त्र तेजी से धुलकर अंत में निचुड़ जाते हैं। जो हमारे सेल्फ मशीन होती है, ऑटोमेटिक मशीन होती है, उसमें ही उसी टब में कपड़े धुलते हैं और उसी टब में क्या होता है, अंत में कपड़े निचुड़ भी जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आता है आपका माइक्रोवेव ओवन, जो सबके किचन्स में होता है। माइक्रोवेव ओवन रसोई घर का एक खास उपकरण है जो कि खाना पकाने और खाने को गर्म करने के काम आता है। इस कार्य के लिए यह ओवन द्विविद्युतीय ऊष्मा, जिसे हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन भी बोलते हैं, का प्रयोग करता है। यह खाने के भीतर उपस्थित पानी और अन्य ध्रुवीय अणुओं की सूक्ष्म तरंग विकिरण का उपयोग करके गर्म करता है। ठीक है, इसमें क्या होता है कि जो लाइट एनर्जी आती है, इलेक्ट्रिसिटी आती है, वो इस बॉक्स में क्या प्रोड्यूस करेगी, हमारी हीट एनर्जी। जैसे हम सूरज की रोशनी में कोई खाना गर्म करते हैं, वही प्रिंसिपल, वही सिद्धांत ये माइक्रोवेव ओवन क्या करता है, इस्तेमाल करता है। इसमें क्या करेगा, जितने भी उस खाने के भीतर जो पानी होगा और जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जनरेट होगी उसके अंदर, ये जो तरंग होगी, तरंग के उपस्थित होने के वो खाने को क्या करेगा, जैसे सूरज गर्म करता है उसी तरीके से माइक्रोवेव के अंदर जो हमने खाना रखा हुआ है वो भी उसी प्रकार से गर्म होगा। यह गर्मी पूरे भोजन में काफ़ी सीमा तक समान रूप से फैलती है। यह सुविधा किसी भी अन्य ऊष्मीय तकनीक में उपस्थित नहीं होती। ठीक है, ये किसी और में नहीं उपस्थित होगी, सिर्फ एक माइक्रोवेव ओवन एक तरीके का एक बॉक्स तैयार होता है, उसमें उस तरीके की ही गर्मी पैदा होती है जो खाने को ठीक से एक समान रूप से गर्म कर सके, जैसे सूरज की रोशनी में गर्म होता है। ठीक है, इसके अंदर एक साइड में मैग्नेट्रॉन लगा होता है। जैसे हमारी मैग्नेट्स होती हैं, 2 तरह का एक सिस्टम होता है, 2 मैग्नेट्स लगे होंगे, वो उसे क्या बोलेंगे, मैग्नेट्रॉन। मैग्नेट्स मतलब चुंबक। मैग्नेट्रॉन इसका प्रमुख अवयव है जो सूक्ष्म तरंगों को पैदा करता है, जो किसे प्रोड्यूस करेगा, इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस को, जो सूरज से जिस तरीके की निकल के आती हैं उसी तरीके की एक रेडिएशन तरंगे ये मैग्नेट्रॉन प्रोड्यूस करेगा, पैदा करेगा, जिससे तुम्हारा खाना क्या होगा, माइक्रोवेव ओवन के अंदर गर्म होगा। माइक्रोवेव ओवन खाने को जल्दी, कुशलतापूर्वक और सुरक्षित रूप से गर्म करता है, किंतु एक पारंपरिक तंदूर की तरह भोजन को सेकता या भूनता नहीं है। इस कारण से यह खाद्य पदार्थों को पकाने या कुछ प्रभावों को प्राप्त करने के लिए अनुपयुक्त माना जाता है। ठीक है, माइक्रोवेव ओवन में खाना पकाना कई सुरक्षा मुद्दों से जुड़ा है, जैसे चूल्हे के बाहर सूक्ष्म तरंग जो हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, ये तरंग होती हैं जैसे हमारे सूर्य से निकलती हैं। विकिरण का रिसाव, ठीक है, उसके बाहर अगर रिसाव हो गया तो और आग का खतरा बढ़ जाता है, क्योंकि ये जिससे तरंग बाहर निकलेंगी और वहीं पे अगर आप चूल्हे का इस्तेमाल करोगे तो वहाँ पे आग का खतरा बढ़ जाएगा, क्योंकि यह उच्च तापमान का प्रयोग करते हैं। एक प्रमुख दृष्टिकोण है कि यह भोजन की गुणवत्ता को घटाता है। शायद इसका कारण है इसके साथ जुड़ा शब्द विकिरण। जैसे ही हमारी सूक्ष्म तरंगें निकलती हैं, ये विकिरण रूप से बहुत हाई एनर्जी बहुत यूज़ करता है, लेकिन वास्तव में इससे पका खाना उतना ही सुरक्षित होता है जितना किसी अन्य स्रोत से पका खाना। टाइप्स ऑफ माइक्रोवेव ओवन। पहला आता है हाई वोल्टेज पावर का। हाई वोल्टेज पावर में एक सिंपल ट्रांसफॉर्मर होता है, जैसे बिजली घर में ट्रांसफॉर्मर होगा, इसी में ही एक छोटा सा बॉक्स के साथ एक छोटा सा ट्रांसफॉर्मर जुड़ा होता है, जिसे बोलते हैं हाई वोल्टेज पावर, क्योंकि इसमें सूरज की तरह किरणें उत्पन्न करनी होती हैं, तो हाई ट्रांसफॉर्मर हमें इसमें चाहिए होगा।
दूसरा होगा हाई वोल्टेज कैपेसिटर। कैपेसिटर का काम है जो हमारे क्या है, बिजली को स्टोर करके रखे, चार्ज को स्टोर करके रखे, ताकि उसमें हम करंट दें और वो हमारी हाई पावर को, हाई ऊष्मा को पैदा कर सके। हाई वोल्टेज कैपेसिटर मैग्नेट्रॉन से जुड़ा रहता है। मैग्नेट्रॉन जो दो चुंबकों का एक ऐसा सिस्टम जिसमें हमारी तरंगे पैदा होती हैं, जिससे हमारा खाना गर्म होता है। तीसरा है हमारा कैविटी मैग्नेट्रॉन। कैविटी का मतलब होता है कि एक छोटा सा बॉक्स जिसके अंदर हमारा ना अंदर से बाहर एनर्जी जा सके ना बाहर से अंदर आ सके। कैविटी मैग्नेट्रॉन हाई वोल्टेज इलेक्ट्रिक एनर्जी जो बिजली से प्रोड्यूस होती है, पैदा होती है, को माइक्रोवेव रेडिएशन तरंगे जो बताई थी आपकी सूरज की तरह तरंगे होती हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन और द्विविद्युतीय ऊष्मा में कन्वर्ट करता है। अब आते हैं माइक्रोवेव ओवन से लाभ। पहला है ऑटोमेटिक शट ऑफ। सभी माइक्रोवेव ओवन में खाना बनाने या गर्म करने से पहले टाइमर लगाना पड़ता है। टाइमर ख़त्म होते ही बाद खाना, वो जो हमारा माइक्रोवेव ओवन अपने आप ही बंद हो जाता है, तो ये ऑटोमेटिक बंद हो जाता है, इसमें खाना नहीं जलेगा। ठीक है, इसमें टाइमर लगा देते हैं, वो स्विच होता है हमारा नियंत्रक, उसमें भर देते हैं कि कितने टाइम में किसी खाने को पकने का इतना टाइम लगता है। दूसरा है फास्ट कुकिंग। माइक्रोवेव ओवन बाकी कुकिंग मेथड से जल्दी खाना बनाता है, इसमें बहुत जल्दी हमारा खाना बन जाता है। तीसरा आता है पोषक। माइक्रोवेव ओवन में बना खाना पोषक तत्वों से युक्त होता है। फिर है कूल। माइक्रोवेव ओवन में कम हीटिंग इफेक्ट होने के कारण किचन और बर्तन गर्म नहीं होते। तीसरा है, फिर फिफ्थ आता है इसमें सुरक्षित। माइक्रोवेव ओवन काफ़ी सुरक्षित उपकरण है। इसके बाद माइक्रोवेव ओवन से हानि। पहला, विटामिन B12 की कमी। ऐसे खाद्य पदार्थ जिसमें विटामिन B12 होते हैं जैसे फिश, लिवर आदि को जब माइक्रोवेव ओवन में पकाया जाता है उनमें से विटामिन B12 कम हो जाता है, क्योंकि माइक्रोवेव की गर्मी इसे नष्ट कर देती है। दूसरा है माँ के दूध की पौष्टिकता को नष्ट करना। जब माँ का सुरक्षित दूध माइक्रोवेव में गर्म किया जाता है तो इसमें पाए जाने वाले पोषक तत्व नष्ट हो जाते हैं तथा माँ के दूध में बैक्टीरिया से लड़ने वाले पोषक तत्व भी नष्ट हो जाते हैं। फिर तीसरा, पोषक तत्वों को नष्ट कर देना। माइक्रोवेव ओवन के उच्च ऊष्मा विकिरण खाद्य पदार्थ के पौष्टिक तत्वों को नष्ट कर देता है। खाद्य पदार्थों में से सारे प्रोटीन, खनिज पदार्थों में और विटामिन को नष्ट कर देता है। माइक्रोवेव खाने में कैंसर होने वाले कारण बनाता है। जब माइक्रोवेव में प्लास्टिक के बर्तन में खाना बनाया जाता है तो या गर्म किया जाता है तो प्लास्टिक के बर्तन विषाक्त पदार्थ छोड़ते हैं जिसके कारण कैंसर हो जाता है। फिर चौथा आता है इसमें, माइक्रोवेव से प्रतिरक्षण क्षमता कम होती है क्योंकि खाद्य पदार्थ में पोषक तत्वों और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, अतः यह प्रतिरक्षा तत्वों को भी प्रभावित करता है।